हाँ जी भाई लोग, तो आप लोगों ने बेस ट्यूब तो देखी होगी। नॉर्मल बेस ट्यूब कुछ इस टाइप की होती है, जिसके अंदर भाई आगे बड़ा सा सबवूफर लगा रहता है, पीछे इनबिल्ट एम्पलीफायर लगा रहता है और बड़ा सा एयर पास लगा रहता है। तो यही बेस ट्यूब नॉर्मली आप लोगों ने देखी होगी, हमने बहुत वीडियो बनाई है इनके ऊपर। बट आज इस वीडियो को मॉडिफाई करने वाले हैं और इसको तगड़ी वाली बेस ट्यूब बनाने वाले हैं, जो कि भाई डबल डबल सबवूफर वाली होने वाली। वैसे नॉर्मली इसके अंदर सिंगल सबवूफर होता है, आज हम इसको डबल सबवूफर वाली बेस ट्यूब बनाने वाले हैं और इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। देखते हैं भाई कैसा बेस ये निकाल के देती है और कैसा साउंड ये निकाल के देती है। तो इस वीडियो में हम लोग आपको पूरी प्रोसेस दिखाने वाले, जिसके अंदर भाई हम लोग कैसे कैसे सबवूफर फिट करेंगे, कैसे हम उसके अंदर एम्पलीफायर फिट करेंगे और क्या क्या चीजें हम लोग उसके अंदर फिट करेंगे। तो चलिए चलते हैं अपने सेटअप पे और भाई इसको बनाते हैं दो दो सबवूफर वाली बेस ट्यूब। और कितना तगड़ा ये बेस देगी वो तो आगे आपको पता चल ही जाएगा। तो चलिए चलते हैं अपने सेटअप पे। तो इस आ चुके हमारे सेटअप पे और हमारी जो बेस ट्यूब है वो रखी हुई है। तो भाई सबसे पहले जो हम बनाने वाले हैं डबल सबवूफर वाली बेस ट्यूब, तो हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, जो जो चीज़ें इसके अंदर लगी हुई हैं, जैसे कि भाई ये सबवूफर लगा हुआ है और यहाँ पे भाई सब ये एम्पलीफायर लगा हुआ, तो ये सारी चीज़ें हमें निकाल के अलग करनी पड़ेगी। तब जाके ये भाई बेस ट्यूब का आगे का काम हो पाएगा, क्योंकि भाई एम्पलीफायर भी निकालना पड़ा, एयर पास भी निकालना पड़ा। तो चलिए फटाफट ये सारी चीज़ें निकाल लेते हैं, आगे का सबवूफर निकाल लेते हैं, फिर इसके बाद भाई डबल सबवूफर वाली बेस ट्यूब बनाने का काम चालू हम लोग करेंगे। तो चलिए इस ड्रिल मशीन से इसको खोल लेते हैं। तो भाई ये हमारे सारे के सारे स्क्रू खुल चुके हैं, जो कि भाई पहले हमारा एम्पलीफायर खुलेगा। तो एम्पलीफायर हमारा निकल चुका है और हमारे ये जो एयर पास है इसके भी स्क्रू खोल लेते हैं, क्योंकि ये भी हमें निकालना पड़ा। तो इस साइड के हमने सारे स्क्रू खोल लिए, तो ये हमारा एयर पास बाहर आ चुका है और हमारा एम्पलीफायर भी लगभग बाहर आ ही जाएगा। तो वायरिंग भी हमने निकाल ली है और हमारा जो पीछे का एरिया, पीछे का ये पूरा सिस्टम ये भी निकल चुका है। अब भाई हमारा जो सबवूफर है ये भी खोल लेते हैं। तो गाइस हमारा सबवूफर भी बाहर आ चुका है। तो भाई साहब पूरी जो बेस है वो हमारी हॉलो हो चुकी है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं पूरी हॉलो हो चुकी है और पीछे से भी हॉलो हो चुकी है। तो गाइस अब हम इसको डबल सबवूफर वाली बेस ट्यूब कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पे तो भाई ये वाला एक सबवूफर तो अपना यहाँ लग जाएगा और जो दूसरा सबवूफर हम लगाएंगे भाई इस वाले पॉइंट पे लगाएंगे जहाँ पे ये पूरा सिस्टम लगा हुआ था। तो इसको हमें 8 इंच की बेस ट्यूब ही होने वाली, तो 8 इंच के हिसाब से इसको हमें राउंड काटना पड़ेगा, जिससे हमारा सबवूफर आ सके। और सबवूफर कौन सा यूज करने वाले हैं, ये होने वाला हमारा सबवूफर जो कि हम लोग यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे दोनों सबवूफर हम इस बेस ट्यूब के अंदर लगाने वाले हैं। और यहाँ पे ये देखिए आप, इस कुछ इस टाइप से ये सबवूफर लग जाएगा, ये कट जाएगा तो ये प्रॉपरली फिक्स हो जाएगा इसके नीचे, यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपरली फिक्स आ जाएगा। और गाइस दो सबवूफर लग जाएंगे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे। तो फिर हमारा एयर पास कहाँ पे लगेगा, तो यहाँ पे ये वाला जो पॉइंट है ना, इस वाले पॉइंट पे हम लोग बीच में लगाएंगे एयर पास, ये वाला इस टाइप से लगाएंगे। तो यहाँ भी हम कट करेंगे और यहाँ भी हम कट करेंगे। तो चलो गाइस फटाफट इसको काट पीट लेते हैं, पूरा जैसे जैसे काटना है काट लेते हैं, एयर पास और सबवूफर की जगह बना लेते हैं। इसके बाद गाइस दिखाते हैं आपको पूरा कटिंग करने के बाद। तो चलिए गाइस, हाँ तो भाई साहब बहुत सारी मेहनत करने के बाद हमने भाई अच्छे से छेद कर लिया, यहाँ पे आप देख सकते हैं और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, मतलब दोनों तरफ हमने सबवूफर लगाने के लिए होल कर लिया है और नीचे एयर पास लगाने के लिए भी होल कर लिया है। तो चलिए सब फटाफट भाई यहाँ पे हम लोग सबवूफर कसना चालू करते हैं। तो चलिए इसको इसके अंदर डालते हैं और फटाफट कसना चालू करते हैं। तो ये हमारा, ये देखिए कुछ इस टाइप से ही फिक्स हो जाएगा यहाँ पे अच्छे तरीके से। चलिए फटाफट स्क्रू डाल देते हैं और फटाफट फिर उस तरफ वाला भी कसते हैं और ईयर पास भी कसते हैं, सारी चीज़ हम। तो ये आप देख सकते हैं ये इसके अंदर 8 स्क्रू कसने वाले हैं, बट अभी हम 2 कस देना, फिर जो बचे हुए हैं वो बाद में कसते हैं। तो इस तरफ वाला भी कस लेते हैं अपन लोग। तो ये आप देख सकते हैं पीछे से ये कुछ इस टाइप का दिख रहा है और यहाँ से हम लोग वायरिंग निकाल लेंगे। तो और यहाँ पे ये रहा हमारा ये वाला सबवूफर लग जाएगा यहाँ पे, तो इसकी वायरिंग भी निकाल लेते हैं गाइस ईयर पास के अंदर से। तो ये आप चेक कर सकते हैं, ये लग गया हमारा सबवूफर, ये फिक्स हो जाएगा अच्छे से। तो देखिए दूसरा वाला सबवूफर हमारा ये लग चुका है। तो चलिए फटाफट इसको भी स्क्रू से टाइट कर देते हैं। तो गाइस हमारी जो डबल सबवूफर है बेस ट्यूब है उसके अंदर हमने स्क्रू डाल के सबवूफर फिट कर लिया, ये वाला भी और गाइस ये वाला भी। आप देख सकते हैं भाई साहब बहुत अच्छे से फिट हो चुके हैं दोनों के दोनों हमारे सबवूफर। और यहाँ पे हमें ईयर पास भी लगाना, हालांकि हमने ईयर पास के लिए तो जगह डाली है, बट हमने वायर निकालने के लिए जगह नहीं छोड़ पाए शायद। तो इसको इसमें से निकालेंगे, जहाँ से ईयर पास निकला उसी में से हम लोग ये निकालेंगे वायर, ये और ये हमारी बेस ट्यूब इस तरीके से लग जाएगी। ये हमारे वायर निकल चुके हैं। हालांकि यहाँ पे इसको हम एक्टिव बेस ट्यूब भी बनाना चाहते हैं, बट हम सोच रहे हैं यार देखो एक्टिव बनाएंगे तो उसके अंदर हमें 2 एम्पलीफायर लगाने पड़ेंगे और 2 एम्पलीफायर, क्योंकि इतना बड़ा इनबिल्ट एम्पलीफायर हमारे पास है नहीं जो दोनों सबवूफर को अच्छे से चला सके। तो इसलिए हम अभी इसको एक्टिव नहीं, इसको पैसिव बेस ट्यूब ही बना रहा। तो इसके जो ईयर पास है इसकी ईयर पास के स्क्रू और डाल लेते हैं, फिर आपको साउंड चला के सुना देते हैं कि भाई कैसा आउटपुट ये निकाल के दे रहा है।
ईयर पास भी हमने कर दिया है, तो दोनों सबवूफर हमारे चालू हैं, रेडी हैं। तो गाइस फटाफट भाई इनको चला के आपको दिखाते हैं। तो इनको चलाने के लिए हम लोग क्या यूज़ करने वाले हैं वो आपको चेक करा देते हैं। तो भाई ये हमारा 1000 वॉट का मोनो एम्पलीफायर है, तो इसी से भाई इस बेस ट्यूब को हम लोग चलाने वाले हैं। तो चलिए इस फटाफट भाई इसको कनेक्ट कर लेते हैं। कनेक्ट कहाँ पे करेंगे, तो यहाँ पे जो हमारे ये 12 इंच के सबवूफर लगे हुए हैं, ये वाला 12 इंच के सबवूफर लगे हुए हैं, इनके वायर ये नीचे होने वाले हैं, यहाँ पे एम्पलीफायर पे लगे हुए हैं। तो इनको निकाल के यहाँ पे हमारी जो डबल सबवूफर वाली बेस ट्यूब है, इसके वायर हम लोग लगाएंगे। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं। ये आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे लगेंगे। तो चलिए इसको इस तरह। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोनों सबवूफर की वायरिंग हमारी लग चुकी है, बढ़िया से आप देख सकते हैं। और ये बेस ट्यूब के अंदर से वायर आ रहा है, जो कि आप चेक कर सकते हैं। सबवूफर हमारा ये है, एक सबवूफर पीछे। तो चलो भाई फटाफट आप चलाते हैं, साउंड सुनते हैं, देखते हैं भाई कैसा आउटपुट ये निकाल के दे रहा है। तो अब फटाफट लगा लो ईयरफोन, आपको टेस्टिंग सुनाने वाले हैं भाई सब, कैसी बेस हमारा निकाल के दे रहा है। तो गाइस 3 2 एंड गाइस 1। साउंड उम्मीद करते हैं आप लोगों ने ईयरफोन लगा के सुना हो, जिससे कोई क्वालिटी का अंदाजा लग गया होगा। भाई इसका जो बेस है ना भाई बहुत सही है, मतलब सिंगल सबवूफर से 2 गुना बेस होगा सिर्फ इतने छोटू से एंक्लोजर का। भाई इस बेस ट्यूब को बनाने का हमारा एक ही मकसद था कि भाई कम से कम जगह में अच्छा खासा आपको साउंड मिल जाए। भाई कार में आपको बड़ा बेस ट्यूब या फिर भाई ज्यादा जगह घेरने की जगह ना चाहिए पड़े, इसलिए हमने ये बनाया है। और इसके अंदर हम लोग सोच रहे थे कि इनबिल्ट एम्पलीफायर लगाए, बट इनबिल्ट एम्पलीफायर में इतनी पावर नहीं होती है, इसलिए हमने ये भाई मोनो एम्पलीफायर जिसको चलाया, और भाई मोनो एम्पलीफायर ने इसको बहुत तगड़े तरीके से चला के दिया। अगर आपने ईयरफोन लगा के सुना हो तो आपको क्वालिटी बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कैसी लगी हमारी ये बेस ट्यूब, और भाई इस बेस ट्यूब को हम किस बेस ट्यूब से कंपेयर करें वो भी आप कमेंट बॉक्स में बताना। और नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे चाहते हैं वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता देना। तो ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।